वेलकम टू द केआर टेक्निकल सेशन चैनल में। ये आईफोन 13 प्रो है, इसका बैक पैनल चेंज करेगा। अभी थोड़ा ऐसा क्रैक हो गया, डैमेज देख लीजिए आप, बहुत ख़राब से टूटा है। इसको चेंज करके दिखाएगा। तो गाइस, वीडियो को अच्छा लगा है तो लाइक शेयर कीजिए, कमेंट करके बताइए। तो वीडियो को शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। ये दिमुक A to Z मोबाइल रिपेयरिंग शॉप, यहाँ आईफोन सब कुछ बनता है, एंड्रॉयड भी बनता है, सब कुछ बनता है। ये दिमुक मेन मार्केट में है।